ଆଜିର ଅଧ୍ୟାୟକୁ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ସ୍ୱାଗତ। ଆଜି ଆମେ କ'ଣ କ'ଣ ପଢ଼ିବା ପ୍ରଥମେ ନଜର ପକାଇବା। ପ୍ରଥମେ ପଢ଼ିବା ଗୁଣନିୟୋଗ, ଗୁଣନିୟୋଗ ଦ୍ୱିତୀୟରେ ଗୁଣିତକ, ତୃତୀୟରେ ମୌଳିକ ସଂଖ୍ୟା କ'ଣ, ମୌଳିକ ସଂଖ୍ୟା କ'ଣ ଚତୁର୍ଥରେ ଯୌଗିକ ସଂଖ୍ୟା କ'ଣ, ଯୌଗିକ ସଂଖ୍ୟା କ'ଣ ପଞ୍ଚମରେ କ'ଣ ପଢ଼ିବା ମୌଳିକ ଗୁଣନିୟୋଗ, ମୌଳିକ ଗୁଣନିୟୋଗ ଏଇ ପାଞ୍ଚଟି ସବଜେକ୍ଟ ଉପରେ ଆଜି ଆମେ ପଢ଼ିବା। ଚାଲ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିବା ଆମର ପ୍ରଥମ ଜିନିଷ ଯୋଉଟାକୁ ଗୁଣନିୟୋଗ। ତାହେଲେ ଗୁଣନିୟୋଗ କ'ଣ, ଗୁଣନିୟୋଗ ଗୁଣନିୟୋଗ କ'ଣ ମନେକର ଯେ ମୁଁ ଗୋଟେ ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ ନେଉଛି ତିରିଶ, ତିରିଶ ନେଲି। ବର୍ତ୍ତମାନ ମୁଁ ଦେଖିବି ତିରିଶଟା ର ପୂର୍ବରୁ କେତେରୁ ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଉଛି, ଏକରୁ ମୁଁ ଗଣିବି ତିରିଶ ଯାଏ, ଏକରୁ ଆରମ୍ଭ କରିକି ତିରିଶ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ସଂଖ୍ୟା ମାନେ ଯେତିକି ରହିଲା ସେଗୁଡ଼ାକରୁ କୋଉ ଗୁଡ଼ାକ ତିରିଶ ଦ୍ୱାରା କୋଉ ଗୁଡ଼ାରେ କେତେ ଗୁଣିଲେ ମୋର ଉତ୍ତର ତିରିଶ ବାହାରୁଛି। ଦେଖିବା ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିବା ଏକରୁ ଆରମ୍ଭ କରିବା, ଏକ ଗୁଣନ ତିରିଶ ସମାନ ତିରିଶ, ଦୁଇ ପୁଣି ଦୁଇ ଗୁଣନ ପନ୍ଦର ସମାନ ତିରିଶ, ତିନି ଗୁଣନ ପାଞ୍ଚ, ତିନି ଗୁଣନ ଦଶ ସମାନ ତିରିଶ, ତାପରେ ଚାରିଟା ବିଭାଜ୍ୟ ହେଉଛି କି ଚାରିଟା ହଉନି ପାଞ୍ଚ, ପାଞ୍ଚ ଗୁଣନ ଛଅ ସମାନ ତିରିଶ, ଆଉ କ'ଣ ଛଅ ହେଉଛି କି ହଉନି, ହଁ ହଉଛି ଛଅ ଗୁଣନ ପାଞ୍ଚ ସମାନ ତିରିଶ, ସାତଟା ହେଉଛି କି ହଉନି ଆଠ ହଉନି, ନଅ ହଉନି ଦଶ, ଦଶ ଗୁଣନ ତିନି ସମାନ ତିରିଶ, ଆଉ କୋଉଠି ହେଉଛି ଏଗାର ହଉନି, ବାର ହଉନି, ତେର ହଉନି, ଚଉଦ ହଉନି, ପନ୍ଦର ହଉଛି, ପନ୍ଦର ଗୁଣନ ଦୁଇ ସମାନ ତିରିଶ, ଷୋହଳ ସତର ଅଠର ଉଣେଇଶ କୋଡ଼ିଏ ଆଉ କିଛି ହଉନି, ତାପରେ ପୁଣି ତିରିଶ ଗୁଣନ ଏକ ସମାନ ତିରିଶ। ତ ଏଇଥିରେ ବର୍ତ୍ତମାନ ମୋର କୋଉ କୋଉ ସଂଖ୍ୟା ରହିଲା, ଏକ ଆସୁଛି, ତାପରେ ଦେଖ ଦୁଇ ଆଉଛି, ତାପରେ କେତେ ତିନି ଆଉଛି, ତାପରେ କେତେ ଆଉଛି ପାଞ୍ଚ ଆଉଛି, ତାପରେ ଛଅ ଆଉଛି, ତାପରେ ଆଉ କ'ଣ ଦଶ ଆଉଛି, ଆଉ କ'ଣ ଆଉଛି ପନ୍ଦର ଆଉଛି, ଆଉ କ'ଣ ଆଉଛି ତିରିଶ ଆସୁଛି। ତ ଏଇ ଯୋଉ ଜିନିଷ ଗୁଡ଼ାକ ମୋର କମନ୍ ଆସୁଛି, କାରଣ ଏପଟେ ବି ସେଇ ଜିନିଷ ଗୁଡ଼ାକ ହିଁ ଲେଖାଯାଇଛି। ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ତିରିଶର ଏକ ଦୁଇ ତିନି ପାଞ୍ଚ ଛଅ ଦଶ ପନ୍ଦର ତିରିଶ ଏଇମାନଙ୍କୁ ତିରିଶର ଗୁଣନିୟୋଗ ବୋଲି କୁହାଯାଏ। ଗୁଣନିୟୋଗର ଡେଫିନେସନ ଯିଏ ପଚାରିବ, ଗୁଣନିୟୋଗ କାହାକୁ କୁହାଯାଏ କ'ଣ କହିବ, ଯେଉଁ ସଂଖ୍ୟାମାନଙ୍କର ଗୁଣନ ଫଳ ତିରିଶ ହବ କିମ୍ବା ଯେଉଁମାନଙ୍କର ଗୁଣନ ଫଳ ଆମର ଗୋଟିଏ ସଂଖ୍ୟା ସହିତ ସମାନ ହବ ସେଇ ସଂଖ୍ୟାଟାକୁ, ସେଇ ସଂଖ୍ୟା ଗୁଡ଼ିକୁ ଉକ୍ତ ସଂଖ୍ୟାର ଗୁଣନିୟୋଗ ଭାବରେ କୁହାଯାଏ। ମନେକର ଯେ ଆଉ ଗୋଟେ ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ ମୁଁ ଦଉଛି ଦେଖ ବୁଝ, ଭଲ କି ବୁଝ, ବାର ମନେକର, ବାର ବାରରୁ କ'ଣ ମୁଁ ବର୍ତ୍ତମାନ ଭାବିଦେଇଛି କ'ଣ, ଏକରୁ ଆରମ୍ଭ କରିକି ବାର ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ସଂଖ୍ୟା ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଗୁଣି ଚାଲିବି, କେତେ ଏକ ଗୋଟେ ହବ କାରଣ ଏକ ଗୁଣନ ବାର ସମାନ ବାର, ଦୁଇ ଗୁଣନ ଛଅ ସମାନ ବାର, ତାପରେ କେତେ ତିନି, ତିନି ତିନି ଗୁଣନ ଚାରି ସମାନ ବାର, ତାପରେ ଚାରି ଗୁଣନ ତିନି ସମାନ ବାର, ତିନି ନେଇଯାଇଛି ଅଲରେଡ଼ି ଆଉ ନେବିନି, ଚାରି ପଳେଇଲା, ପାଞ୍ଚ ଗୁଣନ ହେଉଛି କି ହଉନି, ତାପରେ ଛଅ, ଛଅ ଗୁଣନ ଦୁଇ ବାର, ସାତ ହଉନି ଆଠ ହଉନି ନଅ ହଉନି ଦଶ ହଉନି ଏଗାର ହଉନି ପୁଣି ବାର ଆସୁଛି। ତ ଏକ ଦୁଇ ତିନି ଚାରି ଛଅ ବାରକୁ ବାରର ଗୁଣନିୟୋଗ କୁହାଯାଏ। ବର୍ତ୍ତମାନ ଅଠର ଗୋଟେ ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ ନେଲି, ଅଠର ସେମିତି କିଏ କହିପାରିବ, ବର୍ତ୍ତମାନ ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ ଷ୍ଟାର୍ଟିଂ କରିବି କେଉଁଠୁ ଏକଠୁ, ତ ଏକ ଗୋଟେ ହେଲା, ଦୁଇ ଦୁଇ ନୂଆ ଅଠର ହଉଛି ତିନି, ତିନିଶହ ଅଠର ହଉଛି ଚାରି, ଚାରିଟା ଅଠର ଦ୍ୱାରା ହରଣ ହେଲେ ନାଗଶେଷ ଜିରୋ ହଉନି ଛାଡ, ପାଞ୍ଚ ବି ହଉନି ଛଅ, ଛଅ ଗୁଣନ ତିନି ସମାନ ଅଠର, ତିନି ଅଲରେଡ଼ି ପଳେଇଛି, ତାପରେ ସାତ ହଉନି ଆଠ ହଉନି ନଅ, ନଅ ଗୁଣନ ଦୁଇ ସମାନ ଅଠର, ତାପରେ ଅଠର, ତାହେଲେ ଏକ ଦୁଇ ତିନି ଛଅ ନଅ ଅଠରକୁ ଅଠରର ଗୁଣନିୟୋଗ ଭାବରେ କୁହାଯାଏ। ବୁଝିପାରିଲ, ବର୍ତ୍ତମାନ ବର୍ତ୍ତମାନ ଗୋଟେ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ପଡ଼ିବ, ବାର ଆଉ ଅଠର ଦୁଇଟା ସଂଖ୍ୟା ଅଛି, ବର୍ତ୍ତମାନ ମୁଁ କହିବି କି ବାର ଆଉ ଅଠର ଭିତରେ କମନ୍ ଜିନିଷ କ'ଣ, କମନ୍ ମାନେ ବାରରେ ଯୋଉ ଗୁଣନିୟୋଗ ଗୁଡ଼ାକ ଥିବ ଅଠରରେ ମଧ୍ୟ ସେଇ ଗୁଣନିୟୋଗ ଗୁଡ଼ାକ ଥିବ, ତାହେଲେ କ'ଣ କ'ଣ ଦେଖ, ଏକଟା ଅଛି ଏଥିରେ, ଏଥିରେ ବି ଏକ ଅଛି, ଦୁଇ ଅଛି, ଦୁଇ ଅଛି, ତିନି ଅଛି, ତିନି ଅଛି, ଛଅ ଅଛି, ଛଅ ଅଛି, ଆଉ କ'ଣ, ଆଉ କିଛି ନାହିଁ,
ताले एक दुई तीन छ यही चारोटी संख्या को अठर ओ बार रो साधारण साधारण गुणनियक कोहा जाए कोहा जाए बुझी पाल्लो वर्तमान गोटे क्वेश्चन देली देखो छ आठ गोटे क्वेश्चन पढ़ छ आठ छ कॉमन एलिमेंट कौन एक कॉमन एलिमेंट मान गुणनियक कौन एक दुई तीन छ आठ रखती एक दुई छ आठ तीन टा हो चार गुणन दुई आठ आउ कौन आठ बर्तमान एक दुई तीन छह गुणनियक एक दुई चार आठ हूँ आठ रुणनियक बर्तमान क्वेश्चन पड़ कि छ आठ साधारण गुणनियक के एक दुई कु छ आठ साधारण गुणनियक भाव में कह जाए बुझिपारल जोटा कमन छ आठ जोटा कमन से तार साधारण गुणनियक हिसाब से कह जाए बुझिपारल बर्तमान गुणितक विषय जाना गुणितक कौन गुणितक कौन गुणितक जाना देख मन कर गोटे क्वेश्चन पढ़ी थी दुई आन रुणितक के गुणितक के जान मन कर दुई सामान दुई गुणन एक सामान दुई दुई गुणन दुई सामान चार दुई गुणन तीन सामान छ दुई गुणन चार सामान आठ तो दुई चार छ आठ दस बार यही गुड़ा कु दुई रुणितक कह जाए तान रे कहीपर तीन रणिकिया नहीं जीव तीन गुणन एक सामान तीन तीन गुणन दुई सामान छ तीन गुणन तीन सामान नीन छ नार पंदर यही गुड़ा कु तीन र गुणितक हिसाब से कह जाए ताल गुणितकर डेफिनेशन किए कहीपर ताल गुणितक क्या कह जाए गोटे संख्या को नेले गोटे संख्या माने दुई को नेले मन कर दुई गोटे संख्या को नेले उक्त संख्या को आम जेकोसी संख्या सहित गुणन कले जहाँ उत्तर मिली गुड़ा कु सही संख्यार गुणितक हिसाब से कह जाए ताहले गुणनियक कौन करुले हरण करुले हरण करुले गुणितक गुणन कले बुझिपाल एतिक हूँ डिफरेन्स गुण गुणनियक हरण करुले गुणितक गुणन करें उत्तर पाइले बुझिपाल एनी डाउट अच्छा बर्तमान जिनस मुझे पचारि पांच आ हला पांच छ पांच रे कहीपर गुणितक के गुणितक कौन कौन पांच के पांच पांच दुने दस पांच तीन पंदर पांच कोड़े पांच पंचा पचीस पांच तीस पांचता पैंतीस पांच अस्ना चालीस पांच नुआ पैंचाश पांच दशा पचास पांच पंचा एगार पंचा पंचावन बार पंचा षाठी इत्यादि इत्यादि कारण गुणितक बहुत हो पार छर गुणितक के छ के छ छुने बार छतरी अठर छ छो चबीश छ पंचा तीस छो छतीश छ सता बयालीस छना अड़चाई छुआ चौवन छ दस षाठी इत्यादि इत्यादि बर्तमान पांच आ छतर कौ जिनसा कमन अच्छी देख दुईट जिनस तीस एटी अच्छी ये तीस अच्छी षाठी एटी अच्छी ये षाठी अच्छी आगक भी आहरी रही पाए ताधे तीस एवं षाठी को पांच एवं छर साधारण गुणितक कह जाए बुझिपार पांच आ छु पांच छर तीस आठिए कु पांच आ छर साधारण गुणितक कह जाए जोटा कमन कमन माने एथिरे थिबो दीटारे थिबो बुझिपार गुणितक जापार साधारण गुणितक जान गुणनियक जान साधारण गुणनियक जान वर्तमान जानवा आम गोटे जिन मौलिक संख्या मौलिक संख्या वर्तमान मौलिक संख्या माने कौन माने कर गोटे संख्या ने दस दस रुणनियक काढ़ गुणनियक काढ़ कौन
दुई एक दुई पांच दस चारटा संख्या बाहला ताहाले मौलिक संख्यार डेफिनेशन होउची जेऊ संख्या रे गुणनियक एक एवं सही संख्या थाय ताहाकू मौलिक संख्या कहा जाए एवं जेऊ संख्या रे गुणनियक तीन किंबा अधिक थाय ताहाकू जौगिक संख्या कहा जाए जान ला मौलिक संख्या कौन जौगिक संख्या कौन जो थे गुण नियक तीन किंबा बेसी थी ताहाकू जौगिक संख्या आउ जो संख्या रे गुण नियक एक एवं सही संख्या थाए ताहाकू मौलिक संख्या कहा जाए ताले दस रे मोर केतटा अछि चारोटी गुणनियक बाहला ताले एटा मौलिक कि जौगिक संख्या मन करा जा गोटे संख्या नेले दुई दुईटा कहा द्वारा एक गुणन दुई दुई आउ किछि नाही ताने एक आउ दुई अछि दुईटा संख्या बाहला माने एक एवं सही संख्या ताहाले एटा कु मौलिक संख्या बोली कहा जाए ताहाले बुझि पाइल तीन मन कर नब तीन एक गुणन तीन ताने एक एवं सही संख्या रहिला ताले तीन को गोटे कौन कह जाए मौलिक संख्या चारिटा ताले कौन एक दुई चारि तीन टा है गला ताले एटा कौन हो जौगिक संख्या बुझी पाल लो बस वर्तमान तुमको क्वेश्चन पड़ीब एक रु कोड़े भितरे मौलिक संख्या कारण मन रख एक रु पचीस शहे भितरे मन रखिया निहाती आवश्यक बर्तमान मु तुमको एक रु पचीस भितरे फास्ट कहूँ कौन एक रु पचीस भितरे तुम मोस्टली जानिया दरकार एक रु पचीस भितरे मौलिक संख्या कौन एक गोटे एक हम कि मौलिक ना एकटा मन रख एक स्वतंत्र संख्या एकटा को स्वतंत्र संख्या कह जाए एक मार्किया क्वेश्चन परीक्षा आसब दुईटा मौलिक संख्या तीन गोटे मौलिक पांच सात एगार तेर सतर उन्नीस तेईस आउ कौन अंतीस बुझिपाल ये हूँ एक रु तीस भितरे मौलिक संख्या ताहले परीक्षा पड़े एक रु शहे भितर तुम होमवर्क गोटे दिहला एक रु शहे भितर के मौलिक संख्या अच्छी निर्णय कर तुम काढ़ कहले मौलिक संख्या कौन जान लहार एक एवं सही संख्या थाए सही संख्या थाए ताहाकू मौलिक संख्या कहा जाए आ जार तीन ठार बेसी गुणनियक थाए तार एक एवं सही संख्या हूँ तार गुणनियक बाहर जो थे कि तीन ठार बेसी गुणनियक बाहर तीन किंवा तीन ठार बेसी गुणनियक बाहर ताहाकू जौगिक संख्या कहा जाए बुझिपाल गुणनियक जान ल गुणितक जान ल मौलिक संख्या जान ल जौगिक संख्या जान ल शेष चैप्टर कौन मौलिक गुणनियक कौन मन कर गोटे संख्या नाली चारि आठ मन कर गोटे संख्या नाली चारि आठ छाड़ एटा छाड़ बर्तमान गोटे संख्या नाली मन कर चारश कोड़े मन कर मु कह चारश कोड़े तुम गुण नियोग काढ़ बर्तमान आम चारश कोड़े को हरी हरी जीवा दुई हरले के दुई दुने चार दुई के दस तेल दुई गुणन दुईश दस बाहला बर्तमान दुईश दस को हर दुई दस को कौन विभाज्य दुई रे दुई के दुई शहे पांच बर्तमान शहे पांचटा क्या द्वारा विभाज्य पांच द्वारा पांच दुने दस पांच के पांच एकोशा क्या द्वारा विभाज्य तीन द्वारा तीन गुणन सात एक बर्तमान यहाँ कौन कौन है दुई गुणन दुई गुणन दुई गुणन पांच गुणन तीन गुणन सात बर्तमान मुझे पचार मौलिक गुणनिय बर्तमान मुझे पचारि चारश कोड़े गुणनियक मान कौन तुम कह दुई पांच सात आउ कौन एटा भी कही पार एटा भी कही पार एटा भी कह गुड़ा सब गुण नियम बर्तमान भूली जाओ से जिन मोर आपको संक्षेप छोट छोट
संख्या रे लेखिले 2 × 2 × 2 × 5 × 3 × 7 वर्तमान गोटे जिनस लक्ष्य कर एथिरे जेते गुण नियक मोर सब बाहाला सब गुडा को गोटे गोटे मौलिक संख्या ताहाले गोटे बड़ संख्या को मु जदि गुण नियक काढिली एवं ताहाकु सब मौलिक संख्या रो क्रम हिसाब रे लेखिली एवं जहा द्वारा तार गुण नियक गुडी को सब गुडी को मौलिक संख्या हेथिबो ताहाकु मौलिक गुण नियक बोली कहा जाय बुझिपाल ताहाकु एमिति प्रकार रे लेखिबी जहार समस्त गुण नियक गुडी को मौलिक संख्या हेथिबो बुझिपाल मनकर गोटे जिंस लेखिली आ गोटे एग्जांपल होछि 60 मनकर 60 60 केते 2 × 30 भी नै परियो 2 × 3 × 10 = 20 नै परियो 4 × 15 नै परियो आउ कोन नै परियो 5 × 12 नै परियो 6 × 10 नै परियो आउ कोन नै परियो केते 2 × 3 × 15 × 30 = 60 एटी भी नै परियो वर्तमान एठी मार्क करो 2 × 30 एथिरे 2टा होछि गोटे कोन मौलिक संख्या 30टा जौगिक संख्या काहे कि जौगिक संख्या 3 रु बेसी आसुची केते केते आसुची 2 आसीबो 3 आसीबो 10 आसीबो 1 आसीबो 30 आसीबो एटा सब आसीबो 3 रे 3टा मौलिक 20टा जौगिक 4 रे 4टा जौगिक 15टा बि जौगिक 5 रे 5 × 15 रे 5टा मौलिक 12टा जौगिक 6 × 10 रे 2टांक जौगिक संख्या किंतु एठी लक्ष्य कर 2 × 3 × 5 × 2 2 × 3 = 6 × 5 = 30 × 60 एथिरे सब अंक गुडाक मोर मौलिक संख्या आसुची ताहाले एई क्रमटाकु 60 र मौलिक गुणनियक हिसाब रे कहा जाय बुझि पाललो 60 र मौलिक गुणनियक केते हबो 2 × 3 = 5 एई परिभाव रे तमर बहुत सारा एग्जांपल अछि देखि कि आंसर दबो किछ डाउट हेले निश्चय पचारिबो आज पय एति कि धन्यवाद।